बसमिल नाद मैं हूँ वक्स अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास इंडरसको अजीम या फिर आप इसे यूट्यूब पर वक्स अजीम के नाम से सर्च करेंगे तो मेरा चैनल सामने आएगा और आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं लाइक कर सकते हैं शेयर भी कर सकते हैं इस तरह आपका और मेरा ताल्लुक जुड़ा रहेगा नादरीन पिछले चौबीस घंटों के दौरान वजी ख़जाना इसहाक डार को पाकिस्तान का निगरान वजी अजम बनाने से मुतक अच्छी खासी कम्पेन चल रही थी और ये नून लीग के जो वफाकी वज्रा हैं ये ख़ुद इस कम्पेन को चला रहे थे लेकिन चौबीस घंटों बाद ही इस गुब्बारे से हवा निकाल दी गई है और ख्वाजा आसफ ने आज कौमी इसम्बली के अजलास में खड़े होकर यह कहा कि किसी भी ऐसे शख्स को निगरान वजीर अजम नहीं बनाना चाहिए जिसके ऊपर मुस्लिम लीग नून का ठप्पा लगा हुआ हो या फिर किसी भी सियासी पार्टी का ठप्पा लगा हुआ हो क्योंकि जो निगरा हुकूमत है उसका काम इलेक्शन कराना है और इलेक्शन नबे रोज़ के अंदर अंदर कराना है आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब ये ख़बरें सामने आई तो उसके ऊपर एक किस्म का शदीद एहतजाज किया है और शहर रहमान ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका ये कहना था कि ये नून लीग ने पता नहीं किस तरह और किस से मुशावरत किए बगैर इस को अगला निगरान वजीर अजम के तौर पर पेश कर दिया है पीपल्स पार्टी ने इसकी खुला खुला मुखालफत की है और उनका शहरी रहमान का ये कहना था कि ये किसी सूरत नहीं हो सकता कि पीपल्स पार्टी की मशावरत के बग़ैर एक ऐसे शख्स को निगरान वजे अजम मुकर कर दिया जाए जिसका ताल्लुक ही मुस्लिम लीग नून से हो क्योंकि पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये खौफ है कि अगर कोई ऐसा शख्स निगरान वजीर अजम बन जाता है जिसका तल्लु मुस्लिम लीग नून से है या फिर वो पीपल्स पार्टी का मुखालिफ है तो यकीन फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो नश्स्तें हैं अगले इंतबात में वो कम होंगी इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये मतालबा कर रही है कि इंतबात के दौरान उनको लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए और मुस्लिम लीग नून भी ये मतालबा कर रही है कि उनको भी लेवल प्लेंग फील्ड मिलना चाहिए पाकिस्तान तहरीक भी शुरू रोज़ से ये मतालबा कर रही है कि पाकिस्तान तहरीकानसाफ को दीवार के साथ लगाया जा रहा है उनको आम इंतबात से बाहर किया जा रहा है उनकी पार्टी की जो क़्यादत है उनके ख़िलाफ़ मुकदमा बनाए जा रहे हैं और अब नौबत यहाँ तक पहुँच चुकी है और पाकिस्तान इंसाफ को इस बात का भी यकीन है कि हो सकता है कि इमरान ख़ान को गिरफ़्तार कर लिया जाए और जब वो जेल में हों तो उस वक्त अलेक्शन कराया जाए लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का ये खौफ है कि अगर कोई ऐसा शख्स आ जाता है जिसके ऊपर इन दोनों जमातों का कंट्रोल नहीं होगा तो फिर इलेक्शन का जो रुख है वो बदल जाएगा जाहिर है नून लीग ये कोशिश कर रही है कि किसी ऐसे शख्स को वज़ी अजम निगरान वजी अजम के तौर पर लगा दिया जाए जो मुस्लिम लीग नून की ज़्यादा से ज़्यादा सीटें लेकर सामने आए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी ये कोशिश कर रही है कि कोई ऐसा शख्स आए जो कम अज़ कम अगर उसको ज़्यादा सीटें नहीं दिला सकता तो उसके जो मौजूदा कौमी असम्बली के अंदर सीटें हैं यही वापस आ जाएँ तो बहुत बड़ी बात होगी तो अगले जो इंतबात हैं यकीन उसका जो सारा दारदार हैसार है वो निगर हकूमत के ऊपर होगा निगरा हकूमत जितनी गैर जानबदार होगी मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी हकूमत गैरजानबदार होती है जितनी भी निगर हकूतें है, आई हैं वो जानबदार ही होती हैं जितने भी इससे पहले माजी में वज़़र अज़म निगरान वज़ी अज़म के तौर पर आए हैं उनका किसी न किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ रहा है आ, कुछ लोग इसका इजहार करते हैं कुछ लोग इसका इजहार नहीं करते आ, और जो वजीर अल होते हैं वो भी कहीं ना कहीं उनकी सियासी वबस्तगी ज़रूर होती है ये बिल्कुल आम ज़िंदगी की तरह है कि हर शख़्स किसी न किसी सियासी पार्टी से वाबस्ता होता है उसके ख़्यालत होते हैं और वो चाहता है कि अपनी जो मनपसंद पार्टी है उसको आइंदा जो इंतबात हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सीटें दिला जाए अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आखिर ये डर क्यों है कि उनकी सीटें कम हो जाएंगी और निगरान वज़ी अजम जो कि वजी ख़जाना हैं इस वक्त इसहाक डार उनकी मुखालफत क्यों की गई है पहले तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसकी मुखालफत की और फिर नून लीग की सफ़ों से भी इसहाक डार की मुखालफत शुरू कर दी गई है नू नीग के सफ़ों में आप देखें कि ख्वाजा आसिफ का जो एक ग्रुप है वो इसहाक डार खिलाफ रहा है ये ग्रुप इसहाक डार के खिलाफ इसलिए रहा है कि वो ये चाहते हैं कि जब मफता इस्माइल पाकिस्तान के वजी ख़जाना थे तो ख्वाजा आसिफ उनकी हमायत करते थे डॉक्टर मुसद मलिक भी उनके साथ होते थे और शाह खाकानाबाद तो, तो खुलम खुला डॉक्टर मफ्ता इसमाइल की तइद करते थे तो कुछ लोग हैं नून लीग के अंदर जो वजी ख़जाना इसाक डार को पसंद नहीं करते और वो ये नहीं चाहते कि इसाक डार अगले वजीर अज़म के तौर पर सामने आए अब कोशिश ये हो रही है कि, कि किसी ऐसे शख्स को निगरान वजी अजम के तौर पर मुकर किया जाए जिसका मीशत से ताल्लुक़ हो पहले दो तीन नाम फ्लोट किए गए जिसमें सबक वज़ी ख़जाना डॉक्टर अब्दुलफ़ी शेख सबक गवर्नर स्टेट बैंक रज़ा बाकर बा नाम भी आया और सलीम रज़ा जो कि नेशनल बैंक के सदर रहे हैं उनका नाम भी इस लिस्ट में आया है लेकिन सदर सबक सदर आसिफ अली जरदारी ने नवाज शरीफ से भी मुलाकातें की हैं शहबाज शरीफ से भी मुलाकातें की हैं और वो वो ये चाह रहे हैं कि कम अज कम अगर न्यूट्रल पीपल्स पार्टी की अगर हिमायत नहीं कोई शख्स कर सकता तो कम अज कम न्यूट्रल आदमी को ही लगा दिया जाए लेकिन आप देखें कि इस्टेबलिशमेंट का जो प्लान है वो इससे कहीं थोड़ा सा मुख्तफ है इस्टेबलशमेंट का प्लान इस वक्त नून लीग के साथ भी नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी नहीं है और ऐसा लगता है कि वो सियासत से इस वक्त तक थोड़ा दूर हैं क्योंकि नई पार्टी नई पार्टियाँ सामने आ रही हैं नए लोग सामने आ रहे हैं और अभी बड़े पैमाने पर किसी भी सियासी जमात में शमूलियत का सिलसिला भी शुरू नहीं हुआ कौमी के केजलास के दौरान देखें कि अभी आज स्पीकर ने भी ये कह दिया है कि अभी पंद्रह दिन हैं हमारे पास अब हम मिल बैठ कर निगरान वज़ी अजम का जो मामला है इसको हल कर लेंगे मुशावरत का सिलसिला चलता रहेगा मुशावरत क्या है जो दोनों जमातें जिसके ऊपर इतफाक़ उन्होंने कर लिया वही शख्स निगरान वजी अजम होगा अब यह निगरान वजे अजम के ऊपर डिपेंड करता है उसके ऊपर सारा का सारा दारदार होगा कि वो, वो जो है किस हद हाँ तक जानबदार रह सकता है या फिर गैर जानबदारी का अपना मुजाहरा करता है शकों को शुबात बहुत ज़्यादा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के जो क़्यादत है उनके दरमियान क्योंकि उनको ये शक है कि कोई ऐसा शख्स ना आ जाए जो कि इलेक्शन को बहुत ज़्यादा डिले करा जाए ये ना हो कि नबे रोज़ की बजाय हो दो साल लग जाएँ एक साल लग जाएँ या फिर लम्बे अरसे के लिए ये जो निगरान सेटअप है ये चलता रहें इसका जो दूसरा पहलू है वो ये भी है कि आ, अभी जो मरदम शुमारी की सूरत हाल है उसके ऊपर भी स्टेक होल्डर जो हो हैं वो इतफ़ाक़ नहीं कर रहे क्योंकि एम क्यू एम ये कह चुकी है कि जब तक मरदम शुमारी के नतज़ नहीं आते और उसके मुताबिक हल्का बंदियाँ नहीं होती तो फिर इलेक्शन काबिल कबूल नहीं होगा तो 25 जुलाई को जो वफाकी वफाकी काबीना का के साथ साथ मुश्तरक वफादार कौंसल का अजलास है वो भी होने हैं और उसमें यह देखा जाएगा कि जो मरदम शुमारी हुई है उसके नतज जारी करने हैं या फिर नहीं अगर मरदम शुमारी के नतज जारी हो जाते हैं तो उसके बाद तो फिर नई हल्का बंदियाँ शुरू हो जाएंगी और हल्का बंदियों के लिए अलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को चार महीने दरकार होंगे चार महीने के बाद इलेक्शन कमीशन हल्का बंदियाँ मुकम्मल करेगा उसके बाद फिर जो इलेक्शन का अमल है वो शुरू होगा तो कल का दिन इंतहाई अहम है जब मुश्तरक मफादात कौंसल का इजलास होगा